वाह दोस्तों, ये देखो हमारे पास कौन सा जानवर है। उन दोस्तों, ये तो डायनासोर है। ये बहुत ही खतरनाक डायनासोर है। और ये देखो डायनासोर का बच्चा भी है दोस्तों। चलो इस डायनासोर को चलाते हैं, चलो। उन्नो, यहाँ देखो दोस्तों, ये कौन सा व्हीकल्स है। ये तो तोप है दोस्तों। वाह, ये बहुत ही खतरनाक तोप है दोस्तों। चलो इन तोप को चलाते हैं, चलो। वाह, ये देखो कौन सा जानवर है। ये देखो दोस्तों। वाह, ये तो जिराफ लग रहा है दोस्तों। ये सबसे लंबा जानवर है। वाह, ओ नो, यहाँ पर तो गाय भी है दोस्तों। ये देखो गाय। वाह, चलो दोस्तों, चलो चलो चलो। उनो दोस्तों, यहाँ देखो बेबी को सारे जंगली जानवर ने घेर लिया है। ये देखो यहाँ पर बहुत सारे खतरनाक जानवर है दोस्तों। चलो इस बेबी की हेल्प करते हैं, चलो। वाह, ये देखो स्पाइडरमैन के पास गोली भी है दोस्तों। चलो इस गोली से मारेंगे इन सारे जंगली जानवर को, चलो। चलो चलो, मार दो इस बाघ को, मारो मारो। वाह, मार दो इसे, मारो मारो। वाह, चलो मार दो इसे, मारो मारो मारो। वाह दोस्तों, ये देखो स्पाइडरमैन ने सारे जंगली जानवर को जान से मार दिया है। थैंक यू स्पाइडरमैन गोली मारने के लिए। और देखो इस बेबी का जान बच गया है। चलो दोस्तों, चलो। उनो, देखो दोस्तों, यहाँ पर ढोलक बजाने वाला आवा है। चलो इनसे ढोलक बजवाते हैं, चलो। देखो दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया ढोलक बजाता है। चलो तुम ढोलक पिटना बंद करो। और ये देखो बेबी। चलो इस बेबी को कुर्सी पर बैठाते हैं, यहाँ पर कुर्सी है। वाह, ये देखो बेबी कुर्सी पर बैठ गया है। और देखो यहाँ पर बहुत सारे जंगली जानवर है। चलो इन सारे जंगली जानवर को साइड करते हैं, चलो चलो। उनो, यहाँ पर तो एक और बेबी है। ये कौन सा बेबी है दोस्तों। ये तो टकला बेबी है। देखो टकला बेबी हंस रहा है। वाह, चलो दोस्तों, चलो चलो। उनो, ये तो पटरी लग रहा है दोस्तों। ओ, यहाँ पर देखो, ये ट्रेन भी है। वाह, बहुत बढ़िया। उनो दोस्तों, ट्रेन के पटरी के बीच तो बहुत सारे व्हीकल्स है। ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा, ऑयल टैंकर ट्रक, बहुत सारा यहाँ पर व्हीकल्स है दोस्तों। चलो अब इस ट्रेन को चलाएंगे, चलो। वाह दोस्तों, ये देखो ट्रेन जाने लगी। चलो चलो, जाओ तुम जाओ। ओ दोस्तों, पता नहीं ट्रेन में खराबी आ गई है। यहाँ पर देखो ये ट्रेन का जो डब्बा है, ये पटरी के नीचे उतर चुका है दोस्तों। चलो इस ट्रेन को भी बंद करते हैं। चलो बंद कर देते हैं ट्रेन को, चलो। उनो, देखो दोस्तों जेसीबी। चलो इस जेसीबी को चलाएंगे, चलो। चलो इस जेसीबी को यहाँ पर लगा देते हैं, चलो चलो चलो। उनो दोस्तों, ये देखो पुलिस कार। वाह, 100। चलो इस पुलिस कार को चलाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, और भी व्हीकल्स है यहाँ पर, चलो चलो चलो। ये देखो ऑयल टैंकर ट्रक, कितना बड़ा दोस्तों ऑयल टैंकर ट्रक है। इसके अंदर बहुत सारे ऑयल आता है। चलो इस गाड़ी को चलाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, इसे यहाँ पर लगा देते हैं, चलो चलो चलो। उनो, जू ट्रक। वाह दोस्तों, ये देखो जू ट्रक। जू ट्रक के अंदर तो एक जानवर बंद है दोस्तों। ये देखो इस ट्रक के अंदर इस जानवर को लेकर जा रहा है। चलो इस व्हीकल्स को चलाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, यहाँ पर से लगा देते हैं, चलो चलो। अभी बहुत मजा आने वाला है। उनो, यहाँ पर तो हेलीकॉप्टर भी है। वाह दोस्तों, ये देखो हेलीकॉप्टर, बिल्कुल रियल जैसा येलो कलर का। चलो इस हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, इसे यहाँ पर लैंड कर देते हैं, चलो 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 चलो। उनो, ये देखो सीएनजी ऑटो रिक्शा।
बिल्कुल रियल जैसा। चलो इसे चलाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, यहाँ देखो हमारे पास बस है, बहुत बड़ा बस है। चलो इस बस को चलाते हैं, चलो। चलो दोस्तों, और यहाँ देखो ट्रेन को मैंने बंद कर दिया है दोस्तों। प्यारे दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो।